कुछ सफर सिर्फ जगहों के लिए नहीं होते, उन छोटे छोटे मोमेंट्स के लिए होते हैं जो हमेशा याद रह जाते हैं। पहाड़ों की ताजी हवा में सांस लेना और इन रंगीन गलियों में खो जाना, सफर ही जिंदगी है। पहाड़ों की गोद में मैंने अपनी शांति पाई। कुछ पल हमेशा के लिए रखने लायक होते हैं।